दोस्तों आज मैंने एक वीडियो देखा जिसमें तरबूज को काटकर उसका जूस बनाकर एकदम मस्त सी आइसक्रीम बनाई गई। ये देखकर इस लड़के के मुंह में भी पानी आ गया तो ये भी एक तरबूज ले आया। सबसे पहले ये इस तरबूज के चाकू से दो हिस्से कर लेता है, फिर तरबूज के बड़े वाले हिस्से को लेकर उसमें मिक्सर मशीन लगा तरबूज के अंदर के सारे माल का जूस बना लेता है। जूस बनाने के बाद ये इस तरबूज के अंदर दो बड़े बड़े नींबू डालता है, फिर ऊपर से एक कटोरा चीनी डालकर इन सबको अच्छे से मिक्स कर देता है। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ये पूरे तरबूज को उठाकर फ्रिज के अंदर 24 घंटे के लिए रख देता है। जब तक ये फ्रीज होता है तब तक आप अपने प्यारे प्यारे हाथों से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें कमेंट करके बताइए आपको कैट पसंद है या डॉग। दोस्तों 24 घंटे बाद तरबूज की आइसक्रीम तो सच में जम जाती है और ये देखने में काफी टेस्टी लग रही है।